रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। नमस्कार दोस्तों, एसएससी की राह में आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। और इस समय जो लेटेस्ट अपडेट निकल कर के आ रहा है, आरआरबी एनटीपीसी रीटाइपिंग टेस्ट अनाउंसमेंट। आप लोगों का आरआरबी एनटीपीसी का रीटाइपिंग टेस्ट का अनाउंसमेंट आ चुका है, जो है आपका, आप देख सकते हैं। जिन लोगों का 12/8/2022 फर्स्ट शिफ्ट का टाइपिंग टेस्ट नहीं हो पाया था कुछ एरर की वजह से, उन लोगों का आप टाइपिंग टेस्ट 27 तारीख 8वां महीना 2022 को होगा। देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं। द एग्जाम फेयर कैंडिडेट हु अलॉटेड द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेन CN 01/2019 ऑन 12/8/2022 इज नाउ शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 27/8/2022। और उन लोगों का एडमिट कार्ड आपका 19 तारीख 8वां महीना 2022 को, यानी 19 तारीख से आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ विदिन मिनट आपको लेटेस्ट अपडेट दिया जाता है, भर्ती से जुड़ी जानकारी दी जाती है। धन्यवाद।